टेक्नोलॉजी हमारी जिंदगी के लगभग हर पहलू से जुड़ती जा रही है और आने वाला वक्त हमें इसके और भी करीब ले जाएगा। लगभग 50% लोगों को सोते वक्त खर्राटे लेने की बीमारी है और अब इससे छुटकारा दिलाने के लिए एक खास टेक्नोलॉजी आई है। नींद का अच्छी सेहत से सीधा वास्ता है और रात को अच्छी नींद नहीं आए तो सेहत पर असर डालती है। अब आपकी नींद को ट्रैक करने के लिए खर्राटों से निजात दिलाने के लिए खास स्मार्ट बेड डिजाइन किया गया है। एक मैट्रेस मैन्युफैक्चरर ने खास बेड डिजाइन किया है जिसमें ढेरों सेंसर दिए गए हैं। तो टेम्पर सीली इंटरनेशनल नाम की कंपनी ने ये खास बेड तैयार किया है। टेम्पर ईगो स्मार्ट बेस कलेक्शन नाम के इस बेड में स्लीप ट्रैकर टेक्नोलॉजी दी गई है। रिपोर्ट्स के मुताबिक बेड में मैट्रेस के नीचे ही कई सेंसर्स दिए गए हैं। खास बात यह है कि बेड खर्राटों का पता लगाने के लिए माइक्रोफोन जैसे किसी सेंसर का इस्तेमाल नहीं करता, बल्कि इसमें मोशन डिटेक्शन इसके लिए दिया गया है। ये मोशन डिटेक्शन हार्ट रेट के अलावा सांस लेने के पैटर्न को मॉनिटर और ट्रैक करता है। इससे ट्रैकर्स को समझ में आता है कि आप खर्राटे ले रहे हैं और कम ऑक्सीजन आपके फेफड़ों में जा रही है। डबल बेड में गद्दों के नीचे सेंसर्स हैं। ये बेड खर्राटों का पता लगाने के लिए माइक्रोफोन का इस्तेमाल नहीं करता है। मोशन डिटेक्शन सिस्टम है जिससे ये सांस लेने के पैटर्न को मॉनिटर और ट्रैक करता है। स्मार्ट बेड खर्राटे लेने की स्थिति में अपने यूजर की पोजीशन बदल देते हैं जिससे वो आराम से सो पाए। बेड को जैसे ही समझ आता है कि आप खर्राटे ले रहे हैं, ये सोने वाले का सिर शरीर से करीब 11 से 13 डिग्री ऊपर उठा देता है। ऐसे में वो आसानी से सांस ले पाता है और बेहतर एयर फ्लो के चलते खर्राटे रुक जाते हैं। शरीर का ऊपरी हिस्सा ऊपर उठना खर्राटे रोकने का पुराना तरीका है और लोग अक्सर तकिया लगाकर ऐसा करते हैं। बात की जाए स्मार्ट बेड की तो इसमें सिर ऊंचा करने का सिस्टम ऑटोमेटिक है और इसके लिए किसी की जरूरत नहीं होती। इस बेड की कीमत $2199 यानी करीब 1.5 लाख रुपए है। बेड में लगा मोशन डिटेक्शन सिस्टम आसानी से समझ जाता है कि आप खर्राटे ले रहे हैं या नहीं, और अगर ले रहे हैं तो टेम्पर ईगो स्मार्ट बेस ऑटोमेटिक सिस्टम एक्टिवेट हो जाएगा और अपना काम शुरू कर देगा। इसके बाद ये बेड यूजर की पोजीशन बदल देता है और सोने वाले का सिर 11 से 13 डिग्री ऊपर उठा देता है जिससे कि आसानी से वो सांस ले पाए और बेहतर एयर फ्लो हो जिससे कि खर्राटे अपने आप रुक जाएं। स्मार्ट बेड में खर्राटे रोकने के अलावा कई और बेहतरीन फीचर्स भी दिए गए हैं, जैसे ये कमरे का टेम्परेचर और नमी भी ट्रैक करता है। इस तरह से सारा डेटा कलेक्ट करने के बाद ये बेड एक एआई की मदद लेता है। ये एआई एक ऐप की मदद से यूजर्स को पूरी स्लीप रिपोर्ट देता है और नींद को बेहतर बनाने के लिए खास टिप्स भी देता है। ये ऐप पर बताता है कि आपकी नींद कैसी रही और किस तरह आप इसे बेहतर बना सकते हैं। इसमें गूगल होम और अमेजन अलेक्सा का सपोर्ट भी दिया गया है। इस तरह से वॉइस कमांड भी दिए जा सकते हैं। हमारे YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। राजस्थान पत्रिका के इंस्टेंट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।